तो आज हम टैंक ग्राफ का एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम किसी मेटल को एसिड के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो जब क्या बनता है, ठीक है, कौन सी गैस रिलीज होती है। तो सबसे पहले हम टेस्ट ट्यूब लेंगे और इस टेस्ट ट्यूब में मैंने आपकी जिंक की मेटल ली है। क्लियर। इस जिंक की मेटल के साथ अब मैं इसमें क्या ऐड करूंगा बेटा, हम इसमें ऐड करेंगे डाइल्यूट H2SO4। और डाइल्यूट H2SO4 जैसे मैं इसमें ऐड करूंगा, ये देखिए आप, ठीक है, ऑटोमेटिकली रिएक्शन क्या हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है। अब यहां से आपको एक गैस निकलती हुई दिखाई देगी आफ्टर सम टाइम, जैसा कि रिएक्शन स्टार्ट हुई है और गैस निकलना भी स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, तो ये देखिए आप, पॉप साउंड आ रही है। ठीक है, इसी पॉप साउंड को हम क्या कहते हैं, आपकी यहां से हाइड्रोजन गैस आपकी इससे निकल रही है। थैंक यू बेटा।